वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। बड़ों को प्रणाम और छोटों को सलाम। तो बहुत दिन हो चुका था दुकान का मैंने ब्लॉग नहीं बनाया था, क्योंकि मेरे साथ एक हादसा हो चुका था जो कि मुझे बनाने का मन नहीं था ब्लॉग। तो फाइनली अभी 90% मेरा काम हो चुका है, जो कि मुझे लगा कि अब ब्लॉग बनाना चाहिए, जो कि मेरे साथ भयानक वाला हादसा हो गया था, जो कि मैं ब्लॉग नहीं बना पा रहा था दुकान का। तो अभी फाइनली 90% काम हो चुका है, तो मैंने सोचा अब शुरू किया जाए दुकान का ब्लॉग बनाने। तो देख सकते हैं गाइस, ये पूरा यहाँ पे बालू वगैरह आ चुका है, जो कि आज टाइल्स का काम है। और ये दो मिस्त्री है। ओ बंधु, क्या काम करेगा आज? आज टाइल्स का काम करेगा। तो देख सकते हैं ये मेरा पूरा टीम है, जो कि क्या हाय करते हैं भाई। तो ये कैसे आप लोग? तो ये देख सकते हैं, ये यहाँ पे आ चुका है ग्रेनाइट। ये देखिए गाइस, तो पूरा काम हो चुका है, जो कि प्लास्टर का काम भी हो चुका है, सीढ़ी भी बन चुका है। ये देखिए, तो ऊपर भी पूरा प्लाई बैठ चुका है, जो कि पूरा काम शुरू है अभी। तो देख सकते हैं ये पूरा काम हो चुका है 90%। तो फिलहाल काम बचा हुआ है क्या, मैं बताना चाहता हूँ आपको, जो कि टाइल्स का काम बचा हुआ है और ये बाहर शटर का काम बैठा हुआ है, बचा हुआ है। ये देख सकते हैं, तो काम धमाधम चल रहा है। नीचे सीढ़ी वगैरह बन चुका है। ये देखिए गाइस, बने रहिएगा और जितना हो सके मैं पूरा दिखाने का कोशिश करूँगा। चलिए, आज से शुरू है मेरा दुकान का ब्लॉग।